मुझे मैनेजमेंट सेसन आनी आम वन शॉट वीडियो जमीक आप देखुवे तुम अच्छी कतोटी चैप्टर 8टी चैप्टर अच्छी तो मुझे चेष्टा करी 8टी चैप्टर को 8टी वन शॉट वीडियो कवर करने को चेष्टा करी। तो प्रथम आज फर्स्ट चैप्टर नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट प्रथम चैप्टर टी आज आम कवर करने को चेष्टा करिबा। तो प्रथम चैप्टर रे आम रोचे नेचर सिग्निफिकेंस तो मैनेजमेंट कौन तार नेचर कौन इम्पोर्टेंस कौन तो से विषय आज आम आलोचना करिबा। चैप्टर नंबर 1 मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट एंड मीनिंग फास्ट हेडिंग अच्छी देख तापर हूँ मैनेजमेंट आमर 4 प्रकार हिसाब से बुझा ये 4टा हूँ बेस आपको टे आमको बुझा पड़ो जे मैनेजमेंट एज ए प्रोसेस मैनेजमेंट प्रोसेस कहले आम कौन बुझू मैनेजमेंट एज ए ग्रुप ऑफ पीपुल तो ग्रुप ऑफ पीपुल को मैनेजमेंट किभली भाव में कहुए से विषय जाना ता सहित मैनेजमेंट एज ए डिसिप्लिन डिसिप्लिन कहले कौन बुझे मैनेजमेंट मैनेजमेंट एज एन एक्टिविटी तो ये 4टी टर्म को बुझा ता सहित आम जाना जो डेफिनेशन ऑफ मैनेजमेंट मैनेजमेंट एक्चुअल क्या कहती से विषय जाना तो ये जानी सारा पर मैनेजमेंटर गुण कौन सब तार फीचर कौन कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट कौन जाना तापर आम जाना नेचर ऑफ मैनेजमेंट मैनेजमेंट नेचर कौन साइंस नेचर आर्ट नेचर ना प्रोफेशन नेचर तो ये विषय में डिटेल आलोचना करवा। तापर आम जाना जे मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन भितर डिफरेंस कौन अच्छी से विषय आलोचना करवा। तो शेष आम जाना कौन ना लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट ता सहित सिग्निफिकेंस बा इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट तो सिग्निफिकेंस इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव जहाँ पढ़ले गोटे आंसर लिखो ओके। तो ये हूँ आम प्रथम विषय कंटेंट तो ये प्रथम विषय ये कंटेंट को आम भल भाव कवरेज करवा तेणुक भिडटी को आरंभ शेष पर्यंत देखूँ। तो वन शॉट वीडियो अर्थ होची मो ओवरऑल सब कॉन्सेप्ट को टिके टिके आपण मानक धरईदेवी तो से अनुसार आम आगु आगु बढ़ी चलवा है। तो देख प्रथम आसी कौन ना मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट एंड मीनिंग तो मुझे तुमको गोटे छोटिया एग्जांपल देवी मैनेजमेंट सहज अर्थ बुझापी सपोज कर तुम घरे 2 केजी अटा अच्छी ओके 2 केजी अटा अच्छी जदि मुझे तुमको कहबी 2 केजी अटारे जदि रुटी तैयारी करा जाए ताले केते पट रुटी हम धरा जाओ मैक्सिमम 50 पट रुटी हम तो से दिन तुम 50 पट टार्गेट तुम फैमिली जी जन अच्छा 50 पट रुटी 10 जन खाईदेवे किंतु से दिन एक्सट्रा तुम 2 जन कुणिया तुम घर को पलि आसिले तो सेठी माँ कौन करेंगे ना से 2 केजी रुटी रे जो अटार जो रुटी तैयारी होती 50 पट होती से कौन करती ना से मैनेजमेंट करी समस्त भितर किभली भाव में बंटा जीव सेटा सी कर दियंती। तो ये आम छोटिया कॉन्सेप्ट आम देखुचे जे माँ मैनेजमेंट न पढ़ी से 50 पट रुटी को किभली भाव में 12 जन भितर बंटा जापर से आराम से कर दौले। तो यहाँ आमर कौन आम जेहेतु कॉमर्स पाठ पढ़ुचे ता अर्थ बिजनेस आमर मैनेजमेंट दरकार हम किंतु मु जो तुमको एग्जांपल टी देली सेटा कौन बिजनेस रे व्यवहार है कि तेणुक आम एटू गोटे जिनस लक्ष्य करुचे मैनेजमेंट गोटे एमती जिनस जे केवल बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन नुह नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन आमर मैनेजमेंट टी व्यवहार होता है ओके। तेणुक मैनेजमेंट हूँ तुम भावुच कि तुम कॉमर्स पढ़ुच बोली मैनेजमेंट माने व्यवसाय व्यवहार होता है ता नुहे तुम यदि कॉमर्स न पढ़ी था भी सेटा को तुम व्यवहार कर डेली लाइफ रे तुम मैनेजमेंट टर्म टी व्यवहार हम। तेणुक जो मैंने भी कॉमर्स पढ़ुच भिडियोटी देखले तो भल हम तुम परीक्षा पे उपयोगी रहिबो। तुम यदि कॉमर्स पाठ न पढ़ुच तापाई तुम ये भिडियोटी को देखिपार बहुत जिनस शिक्षा को मिल ओके। तो यहाँ आमर साधारण मीनिंग थिला तो ये जो मैनेजमेंट टर्म टी मुझे 4टी क्षेत्र में व्यवहार होची गोटा हूँ मैनेजमेंट एज ए प्रोसेस मैनेजमेंट हूँ गोटे कौन ना प्रोसेस तापर मैनेजमेंट एज ए ग्रुप ऑफ पीपुल किसी लोक मानक नहीं आमर मैनेजमेंट होता है मैनेजमेंट एज ए डिसिप्लिन श्रृंखला हिसाब से आमर प्रिंसिपल अच्छी धीरे धीरे से अप्लाई होता है तापर लास्ट रोज आमर मैनेजमेंट एज ए एक्टिविटी तो ये गोटे गोटे टर्म को भल भाव टे बुझा चेष्टा करवा। तो देख पिला माने प्रथम आम जाना मैनेजमेंट एज ए प्रोसेस फास्ट टर्म रोचे आम प्रोसेस तो मैनेजमेंट प्रोसेस कहले आम कौन बुझु ना प्रथम सब मन रख पिला माने जे मैनेजमेंट अर्थ हूँ जे आम जेकोसी गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोल जहाँ थी
ताकू अचीव करने आम कौन कौन सब पदक्षेप नौचे तो यहीटा को ही आम कौन कह मैनेजमेंटर मुख्य लक्ष्य आम जहाँ भी करवा आम आगर गोटा लक्ष्य रहा दरकार जे आम से लक्ष्य टी आम कि भाव में अचीवमेंट करवा ओके ताले मैनेजमेंट एज ए प्रोसेस कहले कौन बुझा ना आम पाखे जो रिसोर्सेस अच्छी तो रिसोर्सेस आम दुई प्रकार हो पार गोटे हूँ मेटेरियल गोटे हूँ ह्यूमन रिसोर्सेस मेटेरियल आमर आम आनिबा आमर कंचा द्रव्य आनिबा कि मशीन आनिबा कैपिटल आनिबा एगुड़ा सब आमर मेटेरियल हेबे तो से भाई आउ गोटे रिसोर्सेस कौन ना ह्यूमन रिसोर्सेस है तो ये दुईटा रिसोर्स को आम व्यवहार करवा केमिति ना मैनेजमेंट एज ए प्रोसेस भाया तार प्लानिंग अच्छी ऑर्गेनाइजिंग अच्छी स्टाफिंग अच्छी डायरेक्टिंग अच्छी कंट्रोलिंग अच्छी तो ये पांचटी मैनेजरियल फंक्शन को व्यवहार करवा शेष आमर ये पांचटी मैनेजरियल फंक्शन को व्यवहार करी कि भाव में आम ऑर्गेनाइजेशन जहाँ भी गोल अच्छी कि भाव में अटेंड करहब तो यहाँ हूँ कौन मैनेजमेंट एज ए प्रोसेस ओके बुझेला ना बुझेलानी तो मैनेजमेंट इज रिगार्डेड एज ए प्रोसेस as it involves a series of human functions such as planning, organizing, staffing, directing and controlling. It is though these functions management is able to utilize effectively the manpower and physical resources to produce goods and services required by the society. बुझेला ना बुझेलानी तो मुझे जोटा तुमको कहली सेटा आम पाखे जितक भी रिसोर्सेस अच्छी मेटेरियल रिसोर्सेस हो वेदर इट इज ह्यूमन रिसोर्सेस हो तो ये दुईटा रिसोर्सेस को व्यवहार करी आम पाखे जो मैनेजरियल फंक्शन अच्छी प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग डायरेक्टिंग कंट्रोलिंग तो ये मैनेजरियल फंक्शन को व्यवहार करी आम कौन करवा अचीवमेंट ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स ऑर्गेनाइजेशन जहाँ भी ऑब्जेक्टिव अच्छी ताको हमें अचीवमेंट करवा तो यहाँ कौन कह मैनेजमेंट एज ए प्रोसेस भल भाव क्लीयर है तो प्रथम टर्म टी तुम भल भाव में क्लीयर होगला तो बर्तमान एक आम सेकेंड टर्म टी देखा मैनेजमेंट एज ए ग्रुप ऑफ पीपल तो जेकोसी आमर ऑर्गेनाइजेशन गोल थी विदाउट पीपल को द्वारा लोक मान द्वारा केबे हेले भी आम गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करि परिबा नाही तो सेति पई कौन कह मैनेजमेंट एज ए ग्रुप ऑफ पीपल तो ग्रुप ऑफ पीपल को लेकरी जेकोटा कार्य को आम सफल रूप दे परिबा ओके अकॉर्डिंग टू दिस कॉन्सेप्ट मैनेजमेंट इज टर्म्ड एज ग्रुप ऑफ पीपल हु कैरी आउट वेरियस मैनेजरियल एक्टिविटी जोटा कि आम ऊपर देखले मैनेजरियल फंक्शन जोटा प्लानिंग हो ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग डायरेक्टिंग कंट्रोलिंग तो ये सब कौन हो ना मैनेजरियल एक्टिविटी को व्यवहार करी लोक मान द्वारा गोटे ऑर्गेनाइजेशन जहाँ भी ऑब्जेक्टिव अच्छी ताको आम भल भाव में अटेंड करिपरिबा ओके ऑल मैनेजर्स फ्रॉम चीफ एग्जीक्यूटिव टू द फर्स्ट लाइन सुपरवाइजर आर कलेक्टिवली नोन एज मैनेजमेंट समस्त को नेले आम मैनेजमेंट कले जाए गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोल को आम अचीव करिपरिबा विदाउट लोक मान द्वारा ये मैनेजमेंट फंक्शन भी काम हम ना ओके तल ठार ऊपर पर्यंत जितक लोक अच्छा समस्त को लेकर आम कार्यटी को सफल रूप दे पारिबा ओके तो से मैनेजमेंट एज ए ग्रुप ऑफ पीपल बुझेला ना बुझेलानी तो बर्तमान एक जाना मैनेजमेंट एज ए डिसिप्लिन डिसिप्लिन अर्थ तुम जानी श्रृंखला तो श्रृंखलार मीनिंग कौन ये मैनेजमेंट आसो देख से कौन मैनेजमेंट एज ए डिसिप्लिन दिस कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट ट्रीट मैनेजमेंट एज ए बॉडी ऑफ नॉलेज ये कॉन्सेप्ट द्वारा कौन कौन ना मैनेजमेंट हूँ गोटे बॉडी ऑफ नॉलेज एंड कंसीडर इट एज ए सेपरेट फील्ड ऑफ स्टडी यहाँ हूँ कौन गोटे सेपरेट फील्ड ऑफ स्टडी ओके मैनेजमेंट कंसिस्ट ऑफ सर्टन प्रिंसिपल्स एंड रूल्स दैट कैन बी लर्न फ्रॉम टीचिंग एंड प्रैक्टिसेस ये मैनेजमेंट हूँ कौन ना आपको आम शिक्षा को पड़ो आर कि सर्टन प्रिंसिपल अच्छी रूल्स अच्छी ताको आम जिते टीचिंग शिखा जिते लर्न करवा और प्रैक्टिस कले आम शिखिपर है तो सही सेन्स व्यवहार कर मैनेजमेंट एज ए डिसिप्लिन श्रृंखला माने भल भाव जो टीचिंग करवा श्रृंखलित भाव में टीचिंग करवा प्रैक्टिस करवा ताले मैनेजमेंट जहाँ भी प्रिंसिपल अच्छी रूल्स एंड रेगुलेशन अच्छी ताको आम भल भाव में बुझीपर तो सही सेन्स मैनेजमेंट कौन कह मैनेजमेंट एज ए डिसिप्लिन बुझेला ना बुझेलानी ये है 3 नंबर टर्म तो लास्ट टर्म हूँ कौन मैनेजमेंट एज एन एक्टिविटी मैनेजमेंट कौन हूँ गोटे एक्टिविटी मैनेजमेंट इज कंसिडर्ड एज एन एक्टिविटी एज इट इज कंसर्न विथ डायरेक्टिंग द एफर्ट्स ऑफ इंडिविजुअल्स टू फुलफिल द ऑब्जेक्टिव ऑफ ए फार्म मुझे तुमको प्रथम कही कौन
ना मैनेजमेंट रो मुख्य उद्देश्य होची कोन गोटा ऑर्गेनाइजेशन रो गोल जहाँ भी अच्छी ताको आम कि भाव में अचीव करिपरिबा ओके। तो मैनेजमेंट इज कंसीडर एज एन एक्टिविटी सेठी कंसीडर करा कौन मैनेजमेंट होची गोटे एक्टिविटी आज इट इज कंसर्न विथ डायरेक्टिंग कौन करिवो द एफर्ट्स ऑफ द इंडिविजुअल जो एफर्ट दौरान गोटा डायरेक्ट दब गोटे बाट देखब जमीती कि से जो डायरेक्ट द्वारा से डायरेक्शन द्वारा ऑर्गेनाइजेशन जहाँ भी गोल अच्छी कि भाव में सेटा अचीव हो पार ओके। बुझेगा ना बुझेगा नहीं आउ थे पढ़ु देख मैनेजमेंट इज कंसीडर एज एन एक्टिविटी आज इट इज कंसर्न विथ डायरेक्टिंग एफर्ट्स ऑफ इंडिविजुअल्स प्रत्येक जो जन जन लोक अच्छा से जहाँ भी एफर्ट दौरान गोटा डायरेक्ट देखब जमीती कि फुलफिल द ऑब्जेक्टिव ऑफ ए फार्म गोटे फार्म ऑब्जेक्टिव कि भाव में पूरण हो पार ओके। इट गेट्स द वर्क डन थ्रू द एफर्ट्स ऑफ अदर्स ये कौन कर मैनेजमेंट अन्य लोक मान द्वारा केमिति कार्य हासिल करा जाय परिबो एवं कार्य हासिल हेकरी केमिति ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करा जाय परिबो एटा होचे मुख्य लक्ष्य होचे मैनेजमेंट रो। तो सही क्षेत्र रे मैनेजमेंट कौन कुआ जिवो मैनेजमेंट एज एन एक्टिविटी बुझेला ना बुझेला नहीं ताले इटालिक लाइन जो लिखा है ये लाइन टाको देखि हम पढ़ी दोची एज एन एक्टिविटी इट गाइड्स and regulate the efforts of employees towards fulfilling the common goal of the enterprises okay। जेतक भी इंडिविजुअल आम ऑर्गेनाइजेशन काम करुँच तो से इंडिविजुअल जहाँ भी एफर्ट दौरान ताको आम गोटे डायरेक्शन दबा जमी से डायरेक्शन जाकरी ऑर्गेनाइजेशन जहाँ भी गोल अच्छी ताकू कि भाव में अचीव करा जाय परिबो तो गोटे लक्ष्य देखा तो सही क्षेत्र में मैनेजमेंट एज एन एक्टिविटी बोलिक कह जाए। तो यहाँ था चार्टा कनसेप्ट ये चार्टा कनसेप्ट को आशा कर निश्चित भाव में आपण मैंने भल भाव में बुझीपारे मुझे ओभरऑल सब कनसेप्ट को टिके कहीदे तुम डिटेल ताको रीड कले भल भाव में बुझीपार ओके। तो एपर्यंत आम जी जिनस पढ़ले तादर आम जी गोटे डेफिनेशन काढ़ा गोटे छोटिया डेफिनेशन काढ़ा जे मेरी पर्कर फॉलेट देते से डेफिनेशन टी बढ़िया सुंदर डेफिनेशन टी डेफिनेशन कौन कौन मैनेजमेंट इज द आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन थ्रू अदर्स केते बढ़िया डेफिनेशन टी से कहते मैनेजमेंट हूँ गोटे कला जहाँकि लोक मानू नहीं जो काम करवा द्वारा काम को करई केमिति ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करा जाय परिबो सेटा होची मैनेजमेंट इज द आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स जिनसटू आम पाइबा डन थ्रू अदर्स अन्य लोक को नहीं केमिति निजर काम को हासिल करी ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करहब तो सहीटा को ही कौन कह जाए ना मैनेजमेंट बोलिक कहुए है बढ़िया सहज डेफिनेशन टी अच्छी तुम यदि पार गोटे लाइन को मन रखीदेव है। तो एपर्यंत आम मैनेजमेंट मीनिंग कौन जानीगले मैनेजमेंट एज ए प्रोसेस जानले मैनेजमेंट एज ए ग्रुप ऑफ पीपुल जानले मैनेजमेंट एज ए डिसिप्लिन जानले मैनेजमेंट एज ए एक्टिविटी जानले तापर आम गोटे डेफिनेशन पढ़ले देइचंती हमर मेरी पर्कर फॉलेट देइचंती है। तो एतिक जिनस को आम भल भाव में अंडरस्टैंडिंग कले। तो बर्तमान ये आम जाना जे मैनेजमेंट रो कैरेक्टरिस्टिक्स बा फीचर कौन। तो सबुठार इम्पोर्टाट कैरेक्टरिस्टिक्स होची मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड। तो तुमको मु फास्ट कही जे मैनेजमेंट जो टर्म टी आमर बोथ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन ता सहित नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन आमर व्यवहार होता है। जदि आम बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन टर्म टा व्यवहार करवा ताले से कौन कर कौ गोल को अचीव कर ना इकोनॉमिकल गोल को अचीव कर जो कि टंका पैसा कारबार थी। जदि नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट टर्म टी व्यवहार होची ता अर्थ से सोशल गोल को अचीव कर। तो जो मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड ताले गोल सहित ओरिएंट होकर रोचे मैनेजमेंट टर्म टी। द इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट इज टू अचीव द ऑब्जेक्टिव व्हिच मे बी इकोनॉमिकल और सोशल कहले ताले तार मुख्य लक्ष्य रोचे कौन ना ऑब्जेक्टिव रोचे केमिति कौन गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करिवो वेदर इट इज इकोनॉमिकल हो पारे किंबा सोशल हो पारे ओके। ऑब्जेक्टिव रेफर्स टू द डिजायर स्टेट ऑफ अफेयर्स व्हिच एन ऑर्गेनाइजेशन वांट टू अचीव ताले ये ऑब्जेक्टिव कौन डिफाइन हम करदेला जे ऑब्जेक्टिव रेफर्स टू द डिजायर स्टेट ऑफ अफेयर्स व्हिच एन ऑर्गेनाइजेशन वांट टू अचीव। ऑब्जेक्टिव कौन होची ना गोटे ऑर्गेनाइजेशन कौन चाहूचे अचीव करने तो सहीटा हो कौन से ऑर्गेनाइजेशन रो ऑब्जेक्टिव ओके। इट रिक्वायर्स द कोऑर्डिनेट एफर्ट्स ऑफ पीपल इन द ऑर्गेनाइजेशन ये जो ऑब्जेक्टिव हमें अचीव करिया केमिति ना जेहेतु आम गोटे पूर्व गोटा टर्म पढ़ते मैनेजमेंट इज पीपल ओरिएंटेड
बा ग्रुप ऑफ पीपल को लेकर एटा होता है तेणुक जितक लोक अच्छा से कोऑर्डिनेट एफर्ट रहा फल जाइए आम गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करें विदाउट गोल इट बिकम डिफिकल्ट टू डिफाइन द डायरेक्शन ऑफ द ग्रुप ऑफ एक्टिविटी goal provides a direction motivates peoples and organize the resources okay ताला आमर मुख्य लक्ष्य रोज कोन गोटा ऑर्गेनाइजेशन रो गोटा गोल सेट करिवो से गोल को किभଳି भाबरे अचीव करिहबो केते आम पाखे रिसोर्सेस अच्छी ताकू मैनेजरियल फंक्शन जहाँ भी अच्छी ताकू व्यवहार करवा पीपल मानकर एफर्ट्स को व्यवहार करवा जैसे आम ऑर्गेनाइजेशन गोल को आम फुलफिल करें तो सबुठ इंपोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड गोल सहित ओरिएंट होकर रोचे बुझेगा फास्ट कैरेक्टरिस्टिक्स समस्त क्लीयर है तो सेकेंड कौन इट इज ए ग्रुप ऑफ एक्टिविटी तो आम पूर्व पढ़ी ग्रुप ऑफ एक्टिविटी द्वारा जैसे लोक मान जो एफर्ट दौरान इंडिविजुअल एफर्ट को गोटे डायरेक्शन देले जैसे आम मैनेजमेंटर फुलफिल करवा ऑब्जेक्टिव फुलफिल करें तेणुक इट इज ए ग्रुप ऑफ एक्टिविटी तापर नेक्स्ट एगुड़ा को आलोचना करदे तेणुक आधे समय अधिक नष्ट करूनी खाली गड़े गड़े जीवा पड़े इट इज ए प्रोसेस पूर्व पढ़ी दुईटा टर्म आम पूर्व पढ़ी इट इज ए ग्रुप ऑफ एक्टिविटी इट इज ए प्रोसेस कहले कौन ना आम पाखे जो मैनेजरियल फंक्शन अच्छी प्लानिंग ऑर्गेनाइजिंग स्टाफिंग डायरेक्टिंग कंट्रोलिंग ये जो पांचटी आम पाखे फंक्शन रोचे सीरीज ऑफ फंक्शन को आम गोटे पर गोटे को भल भाव फॉलो कले जाइए आमर ऑर्गेनाइजेशन गोल जहाँ अच्छी आम भल भाव अचीव कर मैनेजमेंट इज द प्रोसेस ऑफ गेटिंग थिंग्स डन थ्रू पीपल्स द प्रोसेस कंसिस्ट ऑफ सीरीज ऑफ स्टेप्स सच एज प्लानिंग हो ऑर्गेनाइजिंग हो स्टाफिंग हो कोऑर्डिनेट हो डायरेक्टिंग हो कंट्रोलिंग हो तो ये सब प्रोसेस को हमको फॉलो करने को पड़ो तापर हम नेक्स्ट टर्म कौन कैरेक्टरिस्टिक्स कौन मैनेजमेंट इज यूनिवर्सल मैनेजमेंट कौन हो यूनिवर्सल जे मैनेजमेंट जो प्रिंसिपल्स रूल्स एंड रेगुलेशन अच्छी एटा यूनिवर्सल सब क्षेत्र एटा ठीक हम मैनेजमेंट इज यूनिवर्सल इन द सेंस दैट द बेसिक प्रिंसिपल जहाँ भी मैनेजमेंट बेसिक प्रिंसिपल अच्छी बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट आर एप्लिकेबल टू द ऑल फॉर्म ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जे फैमिली होता कि गोटे क्लब होता गोटे यूनिवर्सिटी होता कि गोटे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होता गोटे बिजनेस होता सबु क्षेत्र में मैनेजमेंट जो प्रिंसिपल रूल्स एंड रेगुलेशन अच्छी बेसिक प्रिंसिपल अच्छी सब क्षेत्र में एप्लिकेबल होता है तो से मैनेजमेंट को यूनिवर्सल बोलिक कह जाए ओके यहाँ बुझीगला तो नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स कौन इट इज ए फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जमीती कि आम अलग फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जानिचे जे लैंड हो पारे गोटे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन लेबर हो पार कैपिटल हो पार तो से भाई ये जमी गोटे लेखा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन गोटे प्रोडक्शन करिवार ये गोटे गोटे फैक्टर होउछंती गोटे कारण होउछंती तो से भाई ठीक भाव जब आम मैनेजमेंट न करवा ताल हुए आमर प्रोडक्शनटा ठीक भाव हो पारनी तो यहाँ गोटे कारण हो पार जे मैनेजमेंट इज ए फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जब आम ठीक भाव आम पाखे जो ह्यूमन रिसोर्सेस अच्छी मटेरियल रिसोर्सेस अच्छी आम ठीक भाव मैनेजमेंट न कर प्रोडक्शन ठीक भाव हो पार ना तेणुक मैनेजमेंट को फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कह ओके तापर नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक कौन इट इज ए सिस्टम ऑफ अथॉरिटी मैनेजमेंट द्वारा कौन होता है ना आम टॉप रु लो लेवल पर्यंत जो आम लोक मान सब सेट करा राइट्स एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी अथॉरिटी अनुसार तो ये कौन हम ना तांकर जार जो काम अच्छी से अनुसार आमर सेट करा लक्ष्य है टू अकम्प्लिश द डिजायर गोल सुपीरियर सबऑर्डिनेट अथॉरिटी रिलेशनशिप इज क्रिएटेड इन द मैनेजमेंट ओके आमर जहाँ भी गोल अच्छी कि भाव में अचीव करा ओके तो सेठी आमर कौन करा जाए ना अथॉरिटी दि जाए सुपीरियर सबऑर्डिनेट अथॉरिटी रिलेशनशिप इज क्रिएटेड इन द मैनेजमेंट आमर यहाँ तैयारी करा जाए द लाइन ऑफ अथॉरिटी जो अथॉरिटी मुझे तुमको कहली केमी से फ्लो हम ना टॉप रु बटम माने ऊपर तल पर्यंत अथॉरिटी फ्लो हम माने फास्ट रहा आम टॉप लेवल तापर आसो मिडिल लेवल तापर आसो लोअर लेवल ताको आम आगु को आलोचना करवा तो यहाँ आम कौन कौन ना अथॉरिटी तुम हम टॉप रु बटम पर्यंत आसो फ्लोटा हम ऊपर तलू आसो तलू ऊपर जीवन अथॉरिटी सब ऊपर तलू आसो
तो ये गोटे सिस्टम अथॉरिटी तैयारी करदे किए ना मैनेजमेंट बुझीगला। तापर नेक्स्ट टर्म कौन कैरेक्टरिस्टिक्स कौन इट इज एन आर्ट एज वेल एज साइंस ता सहित प्रोफेशन अच्छी देख आउटा टर्म अच्छी इट इज ए प्रोफेशन 9 नंबर। तो ये जो 3टा टर्म अच्छी कौन कौन ना इट इज एन आर्ट एज वेल एज साइंस ता सहित प्रोफेशन हम यहाँ आम नेचर पढ़ा आगू पढ़ा ओभरऑल तुमको कहीदे। तो साइंस कहले कौन हम ना साइंस किछिटा फिक्स रूल्स एंड रेगुलेशन अच्छी जोटी आम अप्लाई करवा सेटा आम ठीक हम तेणुक मैनेजमेंट को साइंस कह आउ आर्ट्स कहले कौन ना स्पेशलाइज जो आमर साइंस जमी रूल्स रेगुलेशन देला से रूल्स एंड रेगुलेशन को जे भल भाव अधिकार अधिका प्रैक्टिस कर तो प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट तो सेटा हो आर्ट्स। प्रोफेशन हेले कौन हम ना सेठी तार प्रोफेशन जो किछिटा बेसिक फीचर अच्छी जमीती कि सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज हवा दरकार कोड ऑफ कंडक्ट रहा दरकार पीरियड ऑफ अप्रेंटिसशिप से दिज्व जी समय काम कर पैसा रही ए सेपारेट डिसिप्लिन तो ये कौन कह मैनेजमेंट जो प्रोफेशन बोलिक कह साइंस आर्ट्स हेल्ले से किछिटा सर्टन प्रिंसिपल रूल्स अच्छी सब क्षेत्र से सामान हम से साइंस आ प्रिंसिपल रूल्स को जो अधिका प्रैक्टिस कर से अधिका स्किलफुल हम से आर्ट्स ओके। तो से मैनेजमेंट को बोथ आर्ट्स कह साइंस कह सहित प्रोफेशन कह ओके। तापर नेक्स्ट टर्म इट इज ए डायनामिक इन नेचर। तो डायनामिक इन नेचर कहले जे बिजनेस एनवायरनमेंट इज कंटिन्यूअसली चेंजिंग डायनामिक अर्थ हूँ चेंजिंग चेंजेस तो मैनेजमेंट प्रिंसिपल को आम बेले बेले चेंजेस करने पड़ी थाए ओके। जेहेतु बिजनेस एनवायरनमेंट भोलाटाइल बारंबार चेंजेस होता है गवर्नमेंट केतबेले रूल्स एंड रेगुलेशन आसे जहाँफल आमर प्रिंसिपल रूल्स को आमको चेंजेस करा पड़ता है तेणुक मैनेजमेंट आम जो प्रिंसिपल रूल्स सेट करुचे से चेंजेस करने आवश्यक समय सहित आमको खाप खुआई न चले आम बिजनेस को आम मार्केट रे स्थिर कर रखिपर ना। तो जो अनुसार आमर मॉडिफिकेशन हवा दरकार से अनुसार आमको मॉडिफिकेशन करी मैनेजमेंट को अप्लाई करवा आवश्यक ओके। Business environment is continuously changing. To cope with such changes, management has to mold its policy and practices. Okay, because of continuous development in the field, many old principles are being changed by new. किछिटा नुआ नुआ प्रिंसिपल रूल्स जहाँ चेंजेस कराऊँचे ता बदले नुआ आसुची तो से नुआ को आमको ऑब्जर्व करिक आम ऑर्गेनाइजेशन को आगू बढ़ाया पड़ो से मैनेजमेंट को डायनामिक इन नेचर बोलिक कहुए बुझेगा ना बुझेगानी। तो बाकी अच्छी देख इट इज ए मल्टी डिसिप्लिनरी आर जो नॉलेज आउ किसी कॉन्सेप्ट को आम किसी फील्ड रू उठेचे मैनेजमेंट देख जमीक आम साइकोलॉजी फील्ड रू उठेचे सोशियोलॉजी इकोनॉमिक्स स्टैटिस्टिक ऑपरेशन रिसर्च हिस्ट्री तो ये किसी फील्ड रू मैनेजमेंट किसी प्रिंसिपल एंड रूल्स एंड रेगुलेशन नॉलेज किसी कॉन्सेप्ट को उठा जाइए तो से मैनेजमेंट कौन कह ना मल्टी डिसिप्लिनरी बोलिक कह बुझीगला। तापर 11 नंबर पॉइंट कौन डील्स विथ ह्यूमन बीइंग्स मैनेजमेंट क्या सहित डील करता है ना ह्यूमन बीइंग सहित डील करता है ह्यूमन बीइंग जो इंडिविजुअल एफर्ट्स अच्छी केमी कौन गोटा डायरेक्ट देकरी आम ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करें तो सहीटा कौन कह डील्स विथ ह्यूमन बीइंग्स मैनेजमेंट क्या सहित डील करता है ना ह्यूमन बीइंग सहित डील करी ऑर्गेनाइजेशन गोल को केमी अचीव कर से प्रति ध्यान देता है ओके। तो ये जो आम मैनेजमेंट टर्मटा व्यवहार करुचे आमर मैनेजमेंटा चलुचे प्रोसेस द्वारा चलुचे प्लानिंग होचे ऑर्गेनाइज हो स्टाफिंग होचे डायरेक्टिंग होचे कंट्रोलिंग होचे तो यहाँ को आम कौन देखी पारे कि यहाँ को देखी पारे यहाँ प्रोसेस तो से कौन कह मैनेजमेंट इट इज एन इंटेंजिबल मैनेजमेंट कैन नॉट बी फिजिकली सीन मैनेजमेंट हूँ आम जापर कि देखी पारू ना इट्स प्रेजेंस can be felt from the performance of an enterprise we can say whether it is managed effectively or otherwise okay। तो लास्ट दुईटा पॉइंट रोचे 13 नंबर पॉइंट कौन इट इज एन इंटीग्रेटिंग फोर्स यहाँ हूँ कौन गोटे मैनेजमेंट हूँ इंटीग्रेटिंग फोर्स समस्त समूहित प्रयास द्वारा आम गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोल को आम अचीवमेंट करें। द वर्क ऑफ द मैनेजमेंट इज टू इंटीग्रेट द ह्यूमन रिसोर्सेस विथ मटेरियल रिसोर्सेस आम कौन करवा आम पाखे दुईटा रिसोर्सेस अच्छी गोटे हूँ ह्यूमन रिसोर्सेस गोटा हूँ आम पाखे मटेरियल रिसोर्सेस तो ये दुईटा रिसोर्सेस को आम मिक्स करी गोटा ऑर्गेनाइजेशन गोल को आम अचीवमेंट करें।
In order to utilize money, material and equipment effectively, it has to manage the human resources by allocating them authority with responsibility. तो आमर जो मैनेजमेंट फंक्शन गुड़िक अच्छी प्लानिंग करवा, ऑर्गेनाइजिंग करवा, स्टाफिंग करवा, डायरेक्टिंग करवा, कंट्रोलिंग करवा है। ये जो प्रोसेस अच्छी आज केवल ये प्रोसेस तो मन इच्छा चलनी, तो आम कौन करवा जो लोक ह्यूमन रिसोर्सेस अच्छा से अथॉरिटी सहित रेस्पॉन्सिबिलिटी दवा। केवल खाली पावर देदेले हेनी, ता सहित से पावर को ठीक भाव में यूटिलाइज करने रेस्पॉन्सिबिलिटी किसी रहा दरकार। तुमको पावर दिखाई, तुमको जाना दरकार जे से पावरटा केमी कौन तुम्हें व्यवहार कर ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव कर से प्रति तुमको ध्यान देवाक पड़ो। अथॉरिटी सहित रेस्पॉन्सिबिलिटी तुमको रखा पड़ो। ताले यही भाव में यहाँ को मैनेजमेंट को इंटीग्रेटिंग फोर्स बोलिक कहुई बुझेगा। आ लास्ट कैरेक्टरिस्टिक्स होचे मैनेजमेंट प्रिंसिपल आर नॉट एब्सोल्यूट, पूरा 100% ठीक नुहे बट रिलेटिव पाखापाखिटा ठीक है किंतु पूरा एब्सोल्युटली ठीक बोले आम कहीपर ना। ईच ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट फ्रॉम अदर्स, कौन भी ऑर्गेनाइजेशन एका प्रकार नुहति। किसी किसी ऑर्गेनाइजेशन हुए तो मिल जाए किंतु प्रायतः सब ऑर्गेनाइजेशन किसी किसी जिनस अलग हो पारे। तेणुक आम गोटे प्रिंसिपल जदि ऑर्गेनाइजेशन ए रे जदि ठीक होतिबो हुए तो से ऑर्गेनाइजेशन बी रे सेटा एप्लीकेबल हो पारिबो नाही। तेणुक ये आम कहवा मैनेजमेंट प्रिंसिपल आर नॉट एब्सोल्यूट बट रिलेटिव, पाखापाखि ठीक हो, पूरा 100% ठीक हो नहीं है। तो यहाँ थी आमर 14टी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। तो मुझे आउ थोड़ा टिके ओवरऑल तुमको कहीदे मन रखापी सुविधा हे। तो फास्ट तुम कैरेक्टरिस्टिक रोचे मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड फास्ट, सेकेंड होची इट इज ए ग्रुप ऑफ एक्टिविटी, थर्ड रोची इट इज ए प्रोसेस, फोर्थ रोची मैनेजमेंट इज यूनिवर्सल, 5 नंबर होची इट इज ए फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, 6 नंबर होची इट इज ए सिस्टम ऑफ अथॉरिटी, 7 नंबर होची इट इज एन आर्ट एज वेल एज साइंस, 8 नंबर प्रिंसिपल रोची इट इज ए डायनामिक कंटिन्यूअसली चेंजेस होता है, 9 नंबर प्रिंसिपल रोची इट इज ए प्रोफेशन, 10 नंबर प्रिंसिपल कैरेक्टरिस्टिक्स होची इट इज ए मल्टी डिसिप्लिनरी, 11 नंबर होची डील्स विथ ह्यूमन बीइंग्स, 12 नंबर होची इट इज इंटेंजिबल, 13 नंबर प्रिंसिपल होची इट इज एन इंटीग्रेटिंग फोर्स, 14 नंबर होची मैनेजमेंट प्रिंसिपल आर नॉट एब्सोल्यूट बट रिलेटिव। तो यहाँ थी आमर 14टी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। तो बर्तमान ये आम जाना जे मैनेजमेंटर नेचर कौन। मैनेजमेंटर 3टा नेचर मुझे तुमको कही जे प्रथम होची मैनेजमेंट इज ए साइंस आर्ट्स ता सहित प्रोफेशन। 3टा मैनेजमेंटर नेचर होची 3टा साइंस आर्ट्स प्रोफेशन। तो गोटे गोटे नेचर को हम भल भाव में आलोचना करवा। देख तो प्रथम आम मैनेजमेंट आज ए साइंस बुझा पूर्वर प्रथम आम जाना दरकार जे साइंस कहले कौन एवं साइंस क्या बुझा जाए। जदि आम साइंस कौन क्या बुझा जाए सेटा यदि आम भल भाव में क्लीयर हो ताले मैनेजमेंट आज ए साइंस कौन सेटा बुझापी आमको असुविधा हे ना है। तो प्रथम देख साइंस कहले कौन बुझा ना साइंस इज ए सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज कंटेनिंग सम प्रिंसिपल्स एंड रूल्स एक्वायर्ड थ्रू एक्सपेरिमेंटेशन एंड ऑब्जर्वेशन है। तो आमको फास्ट लाइन जे साइंस मीनिंग आम बुझेदेला कौन साइंस इज ए सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज कंटेनिंग सम प्रिंसिपल्स एंड रूल्स एक्वायर केमिति होता है ना थ्रू एक्सपेरिमेंटेशन एंड ऑब्जर्वेशन। एक्सपेरिमेंट कले तार जो फल आसला ताको आम ऑब्जर्व कले, ऑब्जर्व करिया फल रे हमर प्रिंसिपल रूल्स हमर तैयार हैला एक्वायर कले आम। ओके ताले साइंस कौन है साइंस इज ए सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज कंटेनिंग सम प्रिंसिपल्स एंड रूल्स एक्वायर थ्रू एक्वायर आम केमिति कले ना एक्सपेरिमेंटेशन एंड ऑब्जर्वेशन। तो ये जरिया रे आम कौन कले प्रिंसिपल रूल्स को आम एक्वायर कले। तो से भाई जदि ये जो दुईटा आमर जिनस एक्सपेरिमेंटेशन ऑब्जर्वेशन जदि आमर मैनेजमेंट जदि हम ताले सेठु किसी प्रिंसिपल रूल्स आसो ताले सेही पई आमर मैनेजमेंट कह हो ना साइंस। ओके ताले मैनेजमेंट कंटेन्स द एसेंशियल फीचर ऑफ साइंस। एसेंशियल फीचर ऑफ साइंस कौन ना एक्सपेरिमेंटेशन ऑब्जर्वेशन करवा साइंस रे तादर आम कौन करवा ना रूल्स एंड रेगुलेशन को आम एक्वायर करवा सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज हम। ओके तो से भाव में मैनेजमेंट
फीचर थिबारु एसेंशियल फीचर थिबारु मैनेजमेंट को मध्य हमर साइंस बोलिकरी कुहा जिवो। देखो तळे फीचर गुडी को देछि। तो प्रथम फीचर कहूँ सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, जेटा साइंस मध्य थिला तो मैनेजमेंट को सेति साइंस बोली कुहा जिवो। ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन एटा मध्य अछि। ओके, तापर कॉजेस एंड इफेक्ट ऑफ रिलेशनशिप, गोटे आम कम कले तार या सब कारण है इफेक्ट कौन आसला तो सेटा मध्य आम दुईटा रिलेशनशिप जो तुलना करवा सेठी मध्य आम किसी फल पाइबा। तापर हूँ यूनिवर्सल एप्लिकेशन, साइंस जो प्रिंसिपल रूल्स होची यूनिवर्सल एप्लिकेशन, तो मैनेजमेंट रे जो प्रिंसिपल रूल्स आसीबो सेटा मध्य यूनिवर्सल एप्लिकेशन। आम सेटा को आम फीचर एवं कैरेक्टरिस्टिक्स रे पढ़ी। मु एते डिटेल जाऊनी, खाली ओवरऑल तुम बुझे दूसरी, तुम भीतर पढ़ जहाँ भी तुम डाउट भी टिके जो बाहर मत कमेंट सेक्शन रे जनइब। बुझेगा मैनेजमेंट कहीं साइंस कह जाए। तापर आम नेक्स्ट देखा मैनेजमेंट एज एन आर्ट। तो मैनेजमेंट एज एन आर्ट जाना पूर्वर आमको प्रथम जाना पड़ो जे आर्ट कहले आम कौन बुझा। तो आर्ट कौन हो आर्ट हूँ एप्लिकेशन ऑफ पर्सनल एप्टीट्यूड, आमर निजर जो कॉमन सेंस ताको आम व्यवहार करवा, नॉलेज स्किल इन ए पर्टिकुलर सिचुएशन टू सॉल्व वेरियस प्रॉब्लम इज कॉल्ड एन आर्ट। आर्ट गोटे हूँ कौन कला जे आम पाखे गोटे प्रोब्लेम अच्छी आम से प्रोब्लेमटा को सॉल्व करवा, निजर प्रेजेंस ऑफ माइंड टाक खटेबा। तो से जो जिनटा कौन कहुए से गोटे स्किल, तो से स्किल की कौन कह जाए ना आर्ट बोलिकी कह जाए। प्रेजेंस ऑफ माइंड, promptness, experience and judgment are essential to perform a task skillfully। यदि गोटे आम पाखे गोटे प्रोब्लेम आसला से प्रोब्लेमटा को आम केमी हैंडल करुचे, आमर प्रेजेंस ऑफ माइंड को खटाऊे, प्रॉम्प्टनेस केते अच्छे आम पाखे, एक्सपीरियंस आम केते सब जाक लगेकरी से प्रोब्लेमटा को आम सॉल्व करुचे, तो सहीटा कौन कह जाए आर्ट बोली कह जाए। ताल देख ये जो फीचर गुड़िक जदि मैनेजमेंट रे थाए ताल मैनेजमेंट आर्ट कह। देखो ये फीचर गुड़िक अच्छी मैनेजमेंट रे। मैनेजमेंट हैज द एसेंशियल फीचर ऑफ एन आर्ट एंड देयरफॉर इट कैन आल्सो बी टर्म्ड एज एन आर्ट। दीज आर देख से फीचर गुड़िक आमको देछि प्रैक्टिकल नॉलेज अच्छी, पर्सनल जजमेंट अच्छी, क्रिएटिविटी, कंटिन्यूअस प्रैक्टिस अच्छी, जेते प्रैक्टिस कला से परफेक्ट हम। तापर अच्छे रिजल्ट ओरिएंटेड अप्रोच, शेष रिजल्ट ओरिएंटेड आम रिजल्ट पाइबा। तो से मैनेजमेंट को आर्ट बोलिक कह। ओके, तो दुईटा नेचर आम जानले, गोटा हूँ मैनेजमेंट एज ए साइंस, मैनेजमेंट एज एन आर्ट। तो लास्ट रहा कौन जदि मैनेजमेंट साइंस है आर्ट है ताले बोथ हो पार, साइंस आज वेल एज आर्ट हो पार। तो यहाँ तुम निजे पढ़। ओके, तापर देखिए आम लास्ट कंपैरिजन भी एटा को देखा पड़ो तुमको। ओके, तापर लास्ट हूँ मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन। तो मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन जाना पूर्व प्रथम आम कौन करवा ना प्रोफेशन कौन भल भाव बुझा। जदि प्रोफेशन रो से एसेंशियल फीचरटा थाए ताल मैनेजमेंट को प्रोफेशन बोली कह। प्रोफेशन कौन, प्रोफेशन इज एन ऑक्युपेशन। प्रोफेशन हूँ कौन गोटे ऑक्युपेशन, गोटे वृत्ति दैट रिक्वायर्स, सेटा केमिति रिक्वायर्स करिवो, कौन रिक्वायर करे ना स्पेशलाइज नॉलेज। स्पेशलाइज नॉलेजटा दरकार करे प्रोफेशन। प्रोफेशनल जिनस हवा हेले तुम स्पेशलाइज नॉलेज थी दरकार, जमीक आमर चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ कि आमर कॉस्ट अकाउंटेंट हूँ, कंपनी सेक्रेटरी हूँ कि जन लॉयर हो कि तुम डॉक्टर हूँ, इंजीनियर हूँ, ये सब होते गोटे गोटे प्रोफेशनल। तो प्रोफेशनल हवा हेले आमको स्पेशलाइज नॉलेजटा आमको ग्रहण करिया पड़िबो। केमिति आम ग्रहण करवा, ऑब्टेन थ्रू ए फॉर्मल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग। आम यदि फॉर्मल एजुकेशन नवा, फॉर्मल ट्रेनिंग नवा, ताहले आम पाख गोटे स्पेशलाइज नॉलेज हम, ताल सेतेबेले ताको आम कौन कहबा ना प्रोफेशन बोलिकरी कहबा। जदि एई सब फीचर एसेंशियल फीचर जदि गोटे मैनेजमेंट रे थाए ताल मैनेजमेंट को प्रोफेशन कह जिवो। देखो इट प्रोवाइड्स अ मीन्स ऑफ livelihood and at the same time it is used for a largest interest of the society as some characteristics of profession are found in management। जेहेतु मैनेजमेंट रे मध्य प्रोफेशन किसी कैरेक्टरिस्टिक्स जना पड़ा तो से मैनेजमेंट मे बी टर्म्ड एज प्रोफेशन। देख जमी देला दिज एसेंशियल फीचर्स कौन कौन ना प्रथम फीचर हूँ स्पेशलाइज नॉलेज। स्पेशलाइज नॉलेजटा ग्रहण करा पड़ो। तापर 2 नंबर अच्छी सर्विस मोटिव, काम करा पड़ो। 3 नंबर हूँ कोड ऑफ कंडक्ट। 4 हूँ प्रोफेशनल एसोसिएशन। ओके, तो ये सब फीचर गुड़िक जेहेतु आमर मैनेजमेंट रोचे ताल मैनेजमेंट को प्रोफेशन कह। 5 नंबर हूँ फॉर्मल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग। ओके, तो ये थिला आमर कौन ना नेचर ऑफ मैनेजमेंट। मैनेजमेंट गोटे साइंस हो पार, आर्ट्स हो पार, ता सहित प्रोफेशन
हो पार। ओके तो आउ दुईटा जिनस आम आलोचना करवा तीनटा जिनस आलोचना करवा तीनटा जिनस आलोचना कर सारापर आमर ये चैप्टर पूरा संपूर्ण रूप से कंप्लीट हो। तो ता भर फास्ट हूँ आम कौन डिफरेन्स बिटवीन मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन कौन से जाना तापर आम जाना लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट लास्ट रहा इंपोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट बा ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। ओके ये तीनटा बाकी अच्छे। तो आमर ये बर्तमान जो पढ़ा डिफरेन्स बिटवीन मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन। ओके तो मैनेजमेंट कौन तो तुम भल भाव बुझी जाइछ। तो ये आम जाना कौन एडमिनिस्ट्रेशन। तो एडमिनिस्ट्रेशन कौन मैनेजमेंट कौन आपको टे भल भाव बुझी सारापर तार डिफरेन्सटा देखा आंक भितर डिफरेन्स कौन रोचे है। तो फास्ट आम रोचे एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन कौन इट रेफर्स टू दैट पोजिशन ऑफ एन एंटरप्राइज व्हिच इज कंसर्न विथ डिटर्मिनेशन ऑफ मेजर पॉलिसी एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। ये कीवर्ड हूँ डिटर्मिनेशन ऑफ मेजर पॉलिसी एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। गोटे ऑर्गेनाइजेशन कौन कर मेजर पॉलिसी और ऑब्जेक्टिव को डिटरमाइन कर डिटरमाइन माने खोजिकी बाहर कर डिटर्मिनेशन फाइंड कर। तो डिटरमाइन करने को कौन कह ना एडमिनिस्ट्रेशन कह। ओके गोटे ऑर्गेनाइजेशन पॉलिसी आउ ऑब्जेक्टिव जहाँ अच्छी डिटरमाइन कर फाइंड आउट कर। तो यहाँ हूँ कौन ना एडमिनिस्ट्रेशन मुख्य उद्देश्य है। इट रेफर्स टू दैट पोजिशन ऑफ एन एंटरप्राइज व्हिच इज कंसर्न विथ डिटर्मिनेशन ऑफ मेजर पॉलिसी एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। ओके इट इज एडमिनिस्ट्रेटिव इन नेचर एंड टॉप मैनेजमेंट इज रेस्पॉन्सिबल फॉर इट। एडमिनिस्ट्रेशन कहला माने सब बुझे जे टॉप मैनेजमेंट आउ मैनेजमेंट कहला माने टिके आसो मिडिल लोअर। ओके तीनटा लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट अच्छे आम ताको नेक्स्ट टॉपिक रे पढ़िबा लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट टॉप मिडिल लोअर। टॉप है माने एडमिनिस्ट्रेशन आ बाकी जो रहा मिडिल और लोअर ये हूँ आम मैनेजमेंट। ताल देख मैनेजमेंट कौन इट इज कंसर्न विथ एग्जीक्यूशन ऑफ पॉलिसीज। ये कौन कर फास्ट है एडमिनिस्ट्रेशन कौन होता है आम डिटर्मिनेशन ऑफ मेजर पॉलिसी एंड ऑब्जेक्टिव। से जो जो आमर पॉलिसी को आम तैयारी कले ता सहित ऑब्जेक्टिव को फाइंड कले तो सेटा एग्जीक्यूशन जो आमर आसो कौन ना मैनेजमेंट। ओके इट इज कंसर्न विथ एग्जीक्यूशन ऑफ पॉलिसीज विद इन द लिमिट सेट बाय द एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन जो लिमिटा सेट कर से लिमिट भितर ही आमर कौन हम मैनेजमेंटा हम। ओके इट इज प्राइमरली एन ऑपरेटिव फंक्शन से कौन कह जाए ऑपरेटिव फंक्शन बोलिक कह जाए। ओके इट्स मेन टास्क इज प्लानिंग कोऑर्डिनेटिंग मोटिवेटिंग एंड कंट्रोलिंग द इफेक्ट ऑफ अदर्स टू अचीव द डिजायर गोल। ओके तो बर्तमान एक आम ये जो मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन डिफरेन्सटा जब भल भाव अंडरस्टांडिंग करवा तो आउरी आमर क्लारिटी आसो। ओके देख बेसिस ऑफ डिफरेन्स एडमिनिस्ट्रेशन कौन मैनेजमेंट कौन। तो फास्ट डिफरेन्स हूँ मीनिंग कौन कौन देख मीनिंग आम ऊपर देखीदे जे एडमिनिस्ट्रेशन हूँ इट रेफर्स टू द हायर पोजिशन कंसर्न विथ मेकिंग पॉलिसी सेटिंग ब्रॉड ऑब्जेक्टिव डिटरमाइन करवा पॉलिसी एंड ऑब्जेक्टिव को। ओके यदि कौन हम एग्जीक्यूशन हम मैनेजमेंट कंसर्न विथ गेटिंग थिंग्स डन बाय अदर अन्य मान द्वारा निज कामटा को हासिल कर। ओके फास्ट मीनिंग जानीपारे। सेकेंड हूँ टाइप ऑफ वर्क कौटी किए किमिया काम करे। ओके एडमिनिस्ट्रेशन कौन होता है ना डिसीजन मेकिंग ये आम डिसीजन मेकिंग होता है डिटर्मिनेशन ऑफ मेजर पॉलिसी एंड ऑब्जेक्टिव्स। इट इज थिंकिंग फंक्शन ये आम कौन कर ना आमर डिटरमाइन कर भाभी था ये। ओके थिंकिंग प्रोसेस यहाँ हो कौन डुईंग प्रोसेस हो ये आम कार्यटा होता है से प्लानिंग है ये एग्जीक्यूशन हम। मैनेजमेंट हूँ कौन एग्जीक्यूशन ऑफ पॉलिसी सेट बाय एडमिनिस्ट्रेशन इट इज डुईंग फंक्शन ये आम कौन होता है कार्यटा होता है से डिसीजन निटा एग्जीक्यूशन हम। 3 नंबर पॉइंट हूँ स्कोप कार स्कोप अधिका कार स्कोप छोट ये आम फास्ट जानीगले जेहेतु ये हूँ कौन डिटर्मिनेशन ऑफ मेजर पॉलिसी एंड ऑब्जेक्टिव ताले बड़ टर्म हो इट इज ए वाइडर टर्म यहाँ हो कौन मैनेजमेंट हो छोटिया टर्म इट इज ए नारो टर्म। तापर 4 नंबर पॉइंट आसी लेवल्स ऑफ अथॉरिटी। जब अथॉरिटी का देखा एडमिनिस्ट्रेशन कौन टॉप लेवल तार अथॉरिटी आसो आ मैनेजमेंट हेले मिडिल लेवल आ लोअर लेवल ये तुमको कही पूर्व। तापर 5 नंबर पॉइंट हूँ स्टाटस ऑफ पीपुल डील्ड क्या सहित ये डील करता है। एडमिनिस्ट्रेशन आसिले यहाँ हम ओनर जेहेतु टॉप लेवल अच्छा माने ओनर इट रिप्रेजेंट ओनर्स ऑफ एन एंटरप्राइज है ये रिप्रेजेंट कौन करता है ओनर्स ऑफ एन एंटरप्राइज। किंतु यदि आम मैनेजमेंट देखा तो
द पर्सन इन चार्ज ऑफ मैनेजमेंट आर यूजुअली पेड एम्प्लॉय जो मैंने ऑर्गेनाइजेशन काम करती से मान सहित यहाँ डील करता है पेड एम्प्लॉय। तापर नेक्स्ट देखा 6 नंबर पॉइंट कौन अच्छी 6 नंबर पॉइंट कौन यूज ऑफ द टर्म ये जो टर्म एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंटा आम कौटी व्यवहार होता है तो एडमिनिस्ट्रेटिव जो टर्मटा एडमिनिस्ट्रेशन जो टर्मटा आम मोस्टली कौटी व्यवहार होता है ना नॉन बिजनेस इंस्टीट्यूशन लाइक आम जमी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो कि मिलिट्री हो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हो तो ये जगह सब आम एडमिनिस्ट्रेशन व्यवहार होता है आउ तुम यदि मैनेजमेंट देखो यहाँ मैनेजमेंट आम अधिका कौटी व्यवहार होता है ना बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अधिका व्यवहार होता है नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन व्यवहार होता है किंतु बहुत कम होता है ओके। तापर देखो 7 नंबर पॉइंट कौन कौन ना डिसीजन टू बी टेकन कौटी कौन डिसीजनटा नि जाए ओके ये एडमिनिस्ट्रेशन में कौन होता है ना व्हाट इज टू बी डन कौन करा ओके व्हाट इज टू बी डन एंड व्हेन इट इज टू बी डन कौन करा केते बेले करा सेटा एडमिनिस्ट्रेशन में डिसाइड करा डिसीजन निया मैनेजमेंट रे कौन हम ना हाउ टू डू इट किपरि करा हु विल डू इट किए करिवो किपरि किए ये कौन हो कौन करा केते बेले करा एपटे आसो कौन हाउ किपरि करा किए करिवो है ये डिसीजनटा मैनेजमेंट रे निया जाता है। तो लास्ट पॉइंट हूँ इन्फ्लुएंस बाय किए गई था ना एडमिनिस्ट्रेशन रे को मन सब इन्फ्लुएंस हे ना एक्सटर्नल फैक्टर इट्स फंक्शन इज अफेक्टेड बाय इकोनॉमिक सोशल लीगल एनवायरनमेंट है जेतुटा बड़ टर्म ये इन्फ्लुएंस क्या द्वारा हम ना इकोनॉमिक फैक्टर द्वारा हो पारे सोशल द्वारा लीगल एनवायरनमेंट द्वारा यहाँ इन्फ्लुएंस हम किंतु मैनेजमेंट क्या द्वारा इन्फ्लुएंस हम ना इंटरनल फैक्टर जमीक फंक्शंस इन्फ्लुएंस बाय द रिसोर्सेस अवेलेबल इन द ऑर्गेनाइजेशन जहाँ रिसोर्सेस अच्छी तो मान द्वारा यहाँ कौन हम इन्फ्लुएंस हम बुझेगा। तो यहाँ था तुम बेसिक 8टा डिफरेन्स अच्छी तो 8टा डिफरेन्स को भल भाव मन रखा चेष्टा कर तो एग्जाम प्राय क्वेश्चन ये पलि आसे ओके। तो बर्तमान ये आम आउ लास्ट 2टा टॉपिक रहा लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट 3टा लेवल अच्छी तो ओवरऑल तुमको टिके धारणा देदेवी तुम डिटेल पढ़िया को आरंभ कर ओके। तो फास्ट आम रख ये जो त्रिभुज गोटे लक्ष्य कर पिरामिड जो चित्रटी अच्छी आम लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट तो फास्ट आम टिके ये जो इटाली लाइन रे जो लिखाई लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट कहले आम कौन बुझू देख लेवल्स रिप्रेजेंट ए हेराकी ऑफ अथॉरिटी एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी डिजाइन टू गेट थिंग डन सिस्टमेटिकली किभली भाव में आम गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करा तुमको कही आमर जो अथॉरिटी दि जाए सब टॉप टू बॉटम माने अथॉरिटी सब ऊपर तलू को आसो तलू ऊपर को जीवनी जी ऊपर थो तार अधिक आसो अथॉरिटी तापर टिके तल तापर पूरा तल आसो ओके। तो लेवल्स सेट करा जायछि टॉप टू बॉटम लेवल्स रिप्रेजेंट ए हेराकी ऑफ अथॉरिटी एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी डिजाइन टू गेट थिंग्स डन सिस्टमेटिकली केमती गोटे ऑर्गेनाइजेशन गोल को आम सिस्टमेटिकली अचीव करवा तो तापाई आमर हेराकी सेट करा जाए जे टॉप लेवल किए रे मिडिल लेवल किए रे लो लेवल किए रे ये आमर हेराकीटा सेट करा जाता है। देख त्रिभुज को लक्ष्य कर तब टॉप लेवल किए किए सब आसवे ना टॉप लेवल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आसवे चेयरमैन आसवे प्रेसिडेंट आसवे जनरल मैनेजर आसवे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आसवे ये सब लोक मान सब आसवे आमर टॉप लेवल मैनेजमेंट आसवे ताको पाखे अधिका अथॉरिटी अधिका रेस्पॉन्सिबिलिटी रहिबो हला टॉप लेवल मैनेजमेंट रे। तापर मिडिल लेवल मैनेजमेंट रे किए रहिबे ना डिपार्टमेंटल हेड जतक अच्छा सी सब मिडिल रे सज आज जमीक कि परचेज मैनेजर हो कि सेल्स मैनेजर हो प्रोडक्शन मैनेजर हो डिविजनल हेड हो प्लांट सुपरिटेडेंट युवा सब आम कहे मिडिल लेवल मैनेजमेंट रे। आ लो लेवल मैनेजमेंट किए रे सुपरवाइजर फोरमैन सेक्शन ऑफिसर रे आ क्लर्क रे ये सब आम पूरा लोअर लेवल रे ओके। तो यहाँ था तुम लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट ओके। तो सबू लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट को टॉप मिडिल लोअर को आम टिके ओवरऑल तुम टिके आइडिया दे दूची तापर तुम तार जो फीचर फंक्शन थी तुम यहाँ निजे पढ़िया चेष्टा कर ओके। फास्ट देख टॉप मैनेजमेंट टॉप लेवल मैनेजमेंट कंप्राइजेस ऑफ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इट्स चेयरमैन मैनेजिंग डायरेक्टर जनरल मैनेजर एंड अदर की ऑफिसर रेस्पॉन्सिबल फॉर स्मूथ कंडक्ट ऑफ द अफेयर ऑफ एन एंटरप्राइज है। तो ये जो टॉप लेवल जो मान सब रोचंती से
रेस्पॉन्सिबिलिटी होची किभଳି भाबरे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन स्मूथली कंडक्ट हबो सेटा एमानकर रेस्पॉन्सिबिलिटी हैला। द फॉलोइंग थिंग्स मे बी नोटेड इन कनेक्शन विथ द टॉप मैनेजमेंट जेमिति कि तमरा ये सब जिंस देखो चारटा पॉइंट अछि। It is the policy making group responsible for overall direction and success of an enterprises। केमिति गोटा ऑर्गेनाइजेशन सक्सेस हबो ताको बाट देखेबे ए मान सब ओके। तापर 2 नंबर कहूची दे मोबिलाइज रिसोर्सेस एंड मेंटेन दोज फॉर ऑपरेशन एंड एक्सपेंशन ऑफ द एंटरप्राइज। गोटे बिजनेस हमर केवल भाव एक्सपेंशन करिवो एटा मध्ये टॉप लेवल जो मान रहउछन्ती सेमानकर रेस्पॉन्सिबिलिटी। 3 नंबर पॉइंट कहूची इट इज ए पैनल फॉर प्लानिंग इवालुएशन एंड कंट्रोल फॉर सिक्योरिंग मैक्सिमम रिजल्ट। केमिति कोन मैक्सिमम रिजल्ट को अचीव करी हबो से गोटा पैनल बसी ताकर मीटिंग करन सेठी ओके। प्लानिंग तयार करिवे इवालुएट करा जिवो एटा मध्ये टॉप लेवल जो मानथिबे से मानकर रेस्पॉन्सिबिलिटी। लास्ट पॉइंट कहूची इट इज ए कंसर्न विथ द प्रॉब्लम्स एंड पॉलिसी ऑफ द एंटायर अंडरटेकिंग। ये कौन करेंगे ना प्रॉब्लम आसला केमती सॉल्व करा जिवो तापे पॉलिसी तैयारी करा जिवो एमाने कौन करिवे पॉलिसी मेकिंग करेंगे ओके। तो वेरियस फंक्शंस ऑफ टॉप मैनेजमेंट देछि सेमाने कौन करिवे फास्ट ना सेटिंग करिवे ऑब्जेक्टिव तापरे फ्रेमिंग करिवे पॉलिसीज ऑर्गेनाइजिंग करिवे असेंबलिंग रिसोर्सेस करिवे रिव्यू करिवे कंट्रोल करिवे पब्लिक रिलेशन। ये सब होची टॉप लेवल मैनेजमेंट रो फंक्शन ओके। ओवरऑल तुम टिके कहि देछि आइडिया दे देछि तो निजे भितर भितर जते अधिका पढिबो सेते जिंस जानि परिबो ओके। तापर आसु तमरो मिडिल लेवल मैनेजमेंट। मिडिल लेवल मैनेजमेंट कंसिस्ट ऑफ डिपार्टमेंटल हेड्स डिविजनल हेड्स and sectional head। when there are many middle management can be further classified as यदि अधिका मिडिल लेवल थबो मैनेजमेंट थिबो त ताकु मध्ये पुणी फर्दर क्लासिफाइड करा जिवो अपर मिडिल लेवल आउट होची लोअर मिडिल लेवल मैनेजमेंट ओके। आमर अपर लेवल कंसिस्ट ऑफ किए रहिबे अपर लेवल रहिबे डिपार्टमेंटल हेड्स व्हाइल द डिविजनल हेड्स एंड द सेक्शनल हेड फ्रॉम द लोअर मिडिल लेवल मैनेजमेंट। अपर लेवल किए रहिबे ना आमर डिपार्टमेंटल हेड रहिबे अपर लेवल आ बाकी जो दी जन रहिले डिविजनल हेड आ सेक्शनल हेड ये रहिबे लोअर मिडिल लेवल मैनेजमेंट ओके। तो सेमानकर मध्य फॉलोइंग थिंग्स शुड बी नोटेड इन कनेक्शन विथ द मिडिल लेवल मैनेजमेंट। देखो यार कि 4टा पॉइंट 5टा पॉइंट अच्छे तो ये 5टा पॉइंट को खाली ओवरऑल टिके जणाई दउची। फर्स्ट होची इट लिंक्स द टॉप मैनेजमेंट एंड लोअर लेवल मैनेजमेंट जेहेतु मझिरे अच्छी दी जन को लिंक करिवो ओके बहुत सहज पॉइंट। 2 नंबर कहूँ द मैनेजर्स एट दिस लेवल परफॉर्म द यूजुअल मैनेजमेंट फंक्शन इन रेस्पेक्ट ऑफ देयर डिपार्टमेंट। कौन करेंगे मैनेजर एट दिस लेवल्स परफॉर्म करिवो ये माने परफॉर्म करेंगे यूजुअल मैनेजमेंट फंक्शन इन रेस्पेक्ट ऑफ देयर मैनेजमेंट देयर डिपार्टमेंट। तांको डिपार्टमेंट जहाँ भी फंक्शन थिबो कार्य थिबो से माने परफॉर्म करिया को पड़िवो। 3 नंबर कहूँ हियर मैनेजर्स कोऑर्डिनेट द efforts essential for implementing the predetermined policy। जहाँ भी जो प्रीडिटरमाइंड पॉलिसी अच्छी टॉप लेवल जहाँ ऑर्डर देछि ताको एमाने कौन करिवे कोऑर्डिनेट करिकरी केमिति इम्प्लीमेंटेशन हबो सेटा एमाने करिवे। 4 नंबर होछि इट इज अकाउंटेबल टू द टॉप मैनेजमेंट। एमाने कौन करिवे अकाउंटेबल रहिबे टॉप मैनेजमेंट जो काम देछि एमाने इम्प्लीमेंटेशन कले केते इम्प्लीमेंटेशन हैला केते कार्यकारी हैला अकाउंटेबल रहिबे का पाखरे ना टॉप लेवल मैनेजमेंट पाखरे ओके। लास्ट पॉइंट होछि इट इशू डायरेक्शन टू द लोअर लेवल मैनेजमेंट टू गेट थिंग्स डन। एमाने कौन करिवे टॉप मैनेजमेंट इंस्ट्रक्शन द मिडिल को मिडिल इंस्ट्रक्शन दब लोअर को केमिति कोन कार्यटी हमर सफल रूप धरिबो ओके। से भली मध्य हमर मिडिल मैनेजमेंट कर फंक्शन रहउछि कोन कोन देख। तो फास्ट फंक्शन रहउछि इंटरप्रिटेशन ऑफ पॉलिसी। माने कोन करिवे टॉप मैनेजमेंट जो हमर जति की इम्प्लीमेंट जो पॉलिसी तैयारी करछन ताको माने इंटरप्रिटेशन करी करी किबळी भाबरे एग्जीक्यूशन हबो से प्रति ध्यान देबे। 2 नंबर होछि प्रिपेयरिंग ऑर्गेनाइजेशन सेटअप। ऑर्गेनाइजेशन सेटअप के माने प्रिपेयर करेंगे तापर इश्यूइंग करेंगे इंस्ट्रक्शन कोडिंग इश्यू इंस्ट्रक्शन करेंगे लोअर लेवल को इंस्ट्रक्शन करेंगे आ मोटिवेशन करेंगे तापर कलेक्टिंग रिपोर्ट करेंगे रिपोर्ट केते कलेक्शन हैला केते हमर पॉलिसी एग्जीक्यूशन होईची तादरु केते रिपोर्ट कलेक्शन करा जिवो सेटा मध्ये एमानक रेस्पॉन्सिबिलिटी। तापर 6 नंबर पॉइंट कहूँ कोऑपरेशन विथ अदर डिपार्टमेंट अदर जो डिपार्टमेंट अच्छी से भितर तालमेल रक्षा कर कार्य करा पड़ो ना कार्य हो पार ना से प्रति ध्यान देवा पड़ो।
7 नंबर पॉइंट होची रिकमेंडेशन टू द टॉप मैनेजमेंट सबल कौन कर रिकमेंडेशन ना पड़ो टॉप मैनेजमेंट ठार बुझे इन ऑर्डर टू सिक्योर बेटर परफॉर्मेंस द मिडिल लेवल मैनेजमेंट पुट अप देयर सजेशन टू द टॉप मैनेजमेंट एंड मे आस्क फॉर द रिवाइज पॉलिसी फॉर देयर डिपार्टमेंट यदि किसी चेंजेस करा पड़ा ताहले चेंजेस रिवाइज पॉलिसी करेंगे रिकमेंडेशन सब करा पड़ो टॉप मैनेजमेंट को जमीक कार्यटी आम भल भाव में हो पार ओके तो यहाँ था मैनेजमेंटर मिडिल लेवल मैनेजमेंटर किसी फंक्शन तो बाकी रहा लास्ट केवल रहा लोअर लेवल मैनेजमेंट यहाँ को हम आलोचना कर सारापर आमर गोटे मात्र कॉन्सेप्ट टॉपिक इंपोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट बा तुम ये सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट कहीपर कि जो ऑब्जेक्टिव पढ़ला से तुम लिखिपार ओके तो देख बर्तमान आम जाना लोअर लेवल मैनेजमेंट तो लोअर लेवल मैनेजमेंट कंसिस्ट ऑफ किए रे ना सुपरवाइजर रे फोरमैन रे सब डिपार्टमेंटल एग्जीक्यूटिव असिस्ट बाय ए नंबर ऑफ वर्कर्स एंड क्लर्क्स फ्रॉम द लोअर लेवल मैनेजमेंट तो ये सब रहा लोअर लेवल मैनेजमेंट रे ताले एमानकर काम कौन सब रहा देख तो फास्ट हूँ दे आर रेस्पॉन्सिबल फॉर एग्जीक्यूटिंग द वर्क ऑर्डर अलॉटेड टू देयर सेक्शन एमाने कौन करेंगे तांको सेक्शन को जी कम आसो से ये कम को करने बाध्य रेस्पॉन्सिबल फॉर एग्जीक्यूटिंग द वर्क ऑर्डर अलॉटेड टू देयर सेक्शन तांको सेक्शन को जी कम आसो से कम करेंगे देयर वर्कमैनशिप एंड क्वालिटी ऑफ आउटपुट डिसाइड फेट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन यहाँ क्वालिटी डिसाइड हो हिसाब से क्वालिटी आउटपुट आम आसा दरकार 3 नंबर पॉइंट कौन देयर अथॉरिटी एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी आर वेरी मच लिमिटेड एमाने पूरा लोअर लेवल अच्छा एमानकर अथॉरिटी रेस्पॉन्सिबिलिटी बहुत कम ओके तब नेक्स्ट पॉइंट कौन दे हैव टू गेट वर्क डन थ्रू वर्कर्स एमाने अच्छा एमानकर कौन हो बहुत कम अथॉरिटी रेस्पॉन्सिबिलिटी एमानकर जी अथॉरिटी रेस्पॉन्सिबिलिटी दि जाइथिबो सेतिकी व्यवहार करी केमिति वर्कर ठार काम आदाय करा जीवो एमान सेटा को ध्यान देबे तापर 5 नंबर होची दे एक्ट एज द लिंक बिटवीन वर्कर्स एंड हायर मैनेजमेंट एमार लिंक करिवे कार वर्कर और हायर मैनेजमेंट मध्य एमाने रहिबे लास्ट पॉइंट होची दे ऑक्युपाई ए टिपिकल पोजीशन मैनेजमेंट कंसीडर देम एज वर्कर meanwhile workers consider them as the agent of the management okay तो यहाँ था आमर लो लेवल मैनेजमेंट रो किसी इंपोर्टेंट फीचर थिला तो ताको आम देखिले बर्तमान तार अच्छी फंक्शंस ऑफ लोअर लेवल मैनेजमेंट यहाँ तुम भल भाव टे देखो है तो बाकी और लास्ट गोटे टॉपिक रहा सिग्निफिकेंस बा इंपोर्टेंस बा ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट कौन कौन ऑब्जेक्टिव रोचे ऑब्जेक्टिव प्राय तुम फीचर भाया ओवरऑल खाली टिके तुम कहीदे देख फास्ट आमर थिला मैनेजमेंट इज ए गोल ओरिएंटेड एटी से रोचे अचीवमेंट फॉर द ऑर्गेनाइजेशन गोल जी अच्छी भल भाव में अचीव करवा इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस आम पाखे जी भी रिसोर्सेस अच्छी मेन पावर अच्छी कि मनी पावर अच्छी मटेरियल आउटा हूँ ह्यूमन ये सब रिसोर्सेस को किभली भाव में यूटिलाइज करी आम ऑर्गेनाइजेशन गोल को भल भाव में अचीव करा जाय परिबो से प्रति आमको ध्यान देवा को पड़ो ओके फास्ट है अचीवमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन गोल सेकेंड पॉइंट हूँ इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस आम पाखे जी भी रिसोर्सेस अच्छी भल भाव में यूटिलाइजेशन करवा तापर 3 नंबर पॉइंट हूँ एनहांसमेंट ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी गोटे ऑर्गेनाइजेशन जी आमर बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन हो मुख्य लक्ष्य रोचे कौन ना प्रॉफिट केमी अधिका कमेब तो प्रॉफिट को केमी अधिका कमे हम से प्रति आमको देखा पड़ो एनहांसमेंट ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी प्रॉफिट को आम बढ़ेबा है तापर 4 नंबर हूँ सर्वाइवल ग्रोथ एंड एक्सपेंशन खाली प्रॉफिट उपर ध्यान देवा नुहे प्रॉफिट उपर ध्यान देवा सहित आम ऑर्गेनाइजेशन केमी को आम सर्वाइव कर रखा मार्केट रे सस्टेन कर रखा एत कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड किए केतबेले मार्केट को एंट्री करुच्ची किए एग्जिट कर जाऊँगी अधिका समय पर बिजनेस बंची रही पारु नाही ताले आम केमी लॉन्ग टर्म बेसिस आम ऑर्गेनाइजेशन को रखा सर्वाइव करवा बंचे रखा आ ग्रोथ करवा ता सहित एक्सपेंशन करवा चारिआडे आम बिजनेस को खेलेवा चारिआडे आम मार्केट रे आम ना करवा आम प्रोडक्ट को केमी अधिका लोक पाखे पहुँचवा से प्रति आमको ध्यान देवा पड़ो सर्वाइवल हवा बंची रहा ग्रोथ करवा निजे बढ़िया एक्सपेंशन चारिआडे आमर जिनस को खेलवा जमी समस्त पाखे आमर जिनस पहुँची पार ओके तापर हूँ 5 नंबर हूँ इनकॉर्पोरेशन ऑफ इनोवेशन
आमे केवल से पुराना जमाना रही आम टेक्नोलोजी आसिले आम नुआ जमाना को आसवा दरकार इनोवेशन आम पाखे सब होता दरकार नुआ नुआ जो टेक्नोलोजी आसो आम कौन करवा आपणा आवश्यक सब डायनामिक नेचर आम पढ़ी मैनेजमेंट इज डायनामिक नेचर बिजनेस एनवायरनमेंट सब चेंजेस होता है तो से चेंजेस सहित आमको खाप खुआई चलिया पड़ो इनोवेशन करने को पड़ो इनकॉर्पोरेशन ऑफ इनोवेशन ओके तापर हूँ 6 नंबर हूँ कोऑर्डिनेशन बिटवीन इंडिविजुअल गोल एंड ऑर्गेनाइजेशन गोल आमको ऑर्गेनाइजेशन गोल सहित इंडिविजुअल गोल को आम कोऑर्डिनेट करके मेल खाया को चलिया को पड़ो जिते गोटे लोकटा काम कर सब तार मुख्य लक्ष्य रहा दरकार केमी ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव कर आगे से प्रायोरिटी रखा दरकार से निज गोल को पछर छाड़ी फास्ट तार प्रायोरिटी क्या रखिबो ना ऑर्गेनाइजेशन गोल रे ध्यान देवा को पड़ो ताहले जाइए आम लॉन्ग टर्म बेसिस रे मार्केट रे सस्टेन कर रही पारिबा एवं बिजनेस को भल प्रॉफिट आम दे पारिबा ओके तापर 7 नंबर पॉइंट कहूँ बैलेंसिंग वेरियस इंटरेस्ट ग्रुप तो आम बिजनेस एक्सपेंशन कर बाहर लोक बहुत आम बिजनेस रे इन्वेस्टमेंट करेंगे तो सेमान जो इंटरेस्ट कर आम बिजनेस प्रति इंटरेस्टेड होती इंटरेस्ट को आमको ध्यान देवा पड़ो बैलेंसिंग वेरियस इंटरेस्ट ग्रुप्स ओके तापर देखो 8 नंबर पॉइंट कहूँ काउंटरिंग कंपटीशन ये जो कटथ्रोट कंपटीशन होउची प्राइस टाक आम ठीक भाव में आम प्रोडक्ट न रखा ताले मार्केट रे सस्टेन करिपरिबा नाही काउंटरिंग कंपटीशन जहाँ होम काउंटर करिपरिबा आवश्यक है तापर देखो लास्ट 9 10 11 डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेस आम पाखे जो जी ह्यूमन रिसोर्सेस अच्छा से आम पीरियडिकली ट्रेनिंग दवा भल इनसेंटिव दवा से मोटिवेट होकर अधिका काम करेंगे है आम ह्यूमन रिसोर्सेस जी अच्छा आम डेवलपमेंट करवा भल भल नुआ टेक्नोलोजी सहित आम आक्वाइंटेड करवा अधिका स्किलफुल करवा सेमती आम ऑर्गेनाइजेशन अधिका एफर्ट देले आम अधिका आउटपुट पाइपर ओके तापर 10 नंबर हूँ बेनिफिशियल टू द सोसाइटी केवल गोटे ऑर्गेनाइजेशन लक्ष्य नुहे कि केवल प्रॉफिट मोटिव हम ता नुहे प्रॉफिट मोटिव सहित केमिति आमर वातावरण सहित केमिति भल व्यवहार करिवो लोक मानक सहित लोक मानक इंटरेस्ट पाई काम करिवो सोसाइटी पाई मध्य किसी कंट्रीब्यूशन करिवो आमर जीवजंतु को प्रति केमिति ध्यान देव एटा मध्य गोटे रेस्पॉन्सिबिलिटी हो गोटे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन केवल प्रॉफिट मोटिव काम कले लोक मैंने भल पाइबे नहीं ओके तापर देखो लास्ट पॉइंट से हूँ एनवायरमेंटल एनालिसिस आम एनवायरमेंट को एनालिसिस करवा तापर देखो टेक्निक गोटा अच्छी शॉर्ट एनालिसिस मैनेजमेंट हेल्प्स एन ऑर्गेनाइजेशन टू एनालाइज इट्स स्ट्रेंथ एंड वीकनेस मैनेजमेंट कौन करता है गोटे ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेंथ कोटा वीकनेस कोटा ताको एनालाइज करिवारे साहाय्य करता है इट ऑल्सो एंटीसिपेट पॉसिबल थ्रेट्स एंड प्रोबेबल अपॉर्चुनिटी अहेड ये मध्य एटा एंटीसिपेट करदेव जे आमर थ्रेड कोटा अपॉर्चुनिटी कोटा सेटा मध्य एंटीसिपेट करिवारे साहाय्य करता है सेटा आम केमिति कौन करिपरिबा तापे गोटा टेक्निक आमर अपना जाए शॉर्ट एनालिसिस SWOT स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट ये जो टेक्निक द्वारा आम ऑर्गेनाइजेशन में कोटा अपॉर्चुनिटी आगु को आसूची सेटा आमको गेन करने सहज होता है ओके तो यहाँ था तुम 10 पाखापाखि 11 पॉइंट थी इम्पोर्टान्स बा सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट है तो ये लास्ट टॉपिक को लेकर आमर ये विषय पूरा संपूर्ण रूप से कंप्लीट हो गला तो ये विषय कंप्लीट हो गला तो नेक्स्ट आउ गोटे मात्र छोटिया भिडियोटी आनिबा परे जो थे कि आम ये विषय किसी सर्ट क्वेश्चन डिस्कसन करवा एवं प्रीवियस ईयर जहाँ भी क्वेश्चन आसाला से विषय टी ओवरऑल तुमको आइडिया देवी जे को विषय को जगार आम क्वेश्चनटा फ्रेम हो ओके तो आज क्लास को ये एंड करवा तो निश्चिंत आशा करुँच आज क्लास आपको बहुत भल लगी जदि भल लगी तो लाइक मध्यम आपण मानकर एक्सप्रेशन जनातु एवं कमेंट मध्यम आपणकर फीडबैक दिंतु तो आज क्लास को ये एंड करवा धन्यवाद जय जगन्नाथ।